हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं करण एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल शॉर्ट कैम। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके मोटो व्लॉगिंग सेटअप की ऑडियो नॉइज़ के बारे में। तो इसे रिड्यूस करने के लिए आपको क्या करना है, मैं एकदम ऐसी सलाह देने जा रहा हूं जो आपको किसी वीडियो में नहीं मिलेगी। चाहे आपके पास कोई भी कैमरा हो, चाहे वो गोप्रो हो, चाहे वो Insta360 हो, चाहे वो DJI का कैमरा हो या फिर वो हो SJ कैम, हर एक केस में आपको सॉल्यूशन में बताने जा रहा हूँ जिससे कि बेटर ऑडियो आप रिकॉर्ड कर पाओ मोटो ब्लॉगिंग करते हुए। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं बता देता हूँ, ये है मेरा हेलमेट और मैंने अपने कैमरा को नहीं, माइक्रोफोन को, तो मैंने अपने माइक्रोफोन को माउंट कर रखा है आगे। थोड़ा सा लाइट का इश्यू है, लाइट मेरे पीछे लगी हुई है, अभी मैं आगे एक लाइट लगा दूंगा। बट माइक्रोफोन मैंने यहाँ माउंट कर रखा है। एंड मैं बताता हूँ कि आपको कहाँ माउंट करना है, हर एक केस में डिपेंड करेगा। तो इस केस में दो सिनेरियोज हैं, पहले रख देते हैं हेलमेट को साइड में। तो आपके पास दो सिनेरियोज हैं। सबसे पहले कि आपके में या तो ऑडियो की सेटिंग होगी या फिर आपके पास ऐसा कैमरा होगा इसमें ऑडियो की सेटिंग नहीं होगी। तो डिपेंड करेगा कि आपका कैमरा कितना पुराना है, चाहे वो एसडी कैम हो चाहे गोप्रो हो। अगर आपके पास ओल्डर वर्जन ऑफ कैमरा है तो उसमें ऑडियो सेटिंग आपको नहीं मिलेगी। तो उसके लिए आपको क्या करना है, वॉइस रिड्यूस करने के लिए होता है क्या है कि जो माइक होते हैं ना, ये जो माइक, मैं इसको निकाल के दिखाता हूँ, ये माइक है मेरा। तो ये जो माइक होते हैं ये काफ़ी लाउड नॉइज़ रिकॉर्ड करते हैं। मतलब जो नॉइज़ क्या कहते हैं, जो हम बोलते हैं वो काफ़ी, इनका जो सेंसिटिविटी बहुत हाई होता है। तो अगर आप इसको एकदम अपने मुंह के सामने रखेंगे जैसे कि मैंने रखा हुआ था, तो आपको काफ़ी दिक्कत फेस होने वाली है। एक बार इसको वापस से अटैच कर देता हूँ। आपको क्या करना है, अगर आपके में वो वाली सेटिंग नहीं है, ऑडियो की कोई सेटिंग नहीं है, ऑडियो साउंड रिड्यूस करने के लिए या गेन सेटिंग, तो आपको इसे या तो लेफ़्ट या राइट चीक पैड के साइड में लगाना है। और आपको एक यूज़ करना है डेड कैट, जो कि दिखता है कुछ ऐसा, और इसकी मैं लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में। तो आप डेड कैट खरीदिए और इसको लेफ़्ट या राइट चीक पैड के नीचे लगाइए और आपके नॉइज़ का इश्यू ख़त्म हो जाएगा। दूसरी चीज़ आपको ध्यान ये रखनी है, सिंस इसकी सेंसिटिविटी काफ़ी हाई होती है, तो आपको लाउड नहीं बोलना है, आपको धीरे बोलना है, बहुत ज़्यादा लाउड नहीं बोलना है। और एक दो सैंपल करके देख लेना, थोड़ी बहुत टेस्टिंग करके देख लेना कि कितनी तेज़ मैं बोलूँ तो आवाज़ फटे ना, डिस्टॉर्ट ना हो। ऑल्सो इसकी वजह से क्या होगा, जैसे ही आप डेड कैट लगा लोगे ना, तो आपको विंड नॉइज़ भी देखने को नहीं मिलेगी। तो अब बात करते हैं सेकंड सिनेरियो के बारे में, जिसमें कि आपके पास आपके कैमरा में होगा ऑडियो का सेटिंग। तो आपको लग रहा होगा कि ऑडियो सेटिंग वॉल्यूम कम करने से कैसे विंड नॉइज़ जाएगा, लेकिन वो जाएगा, ट्रस्ट मी ये जाएगा। मैंने भी कम करा है और मेरे से विंड नॉइज़ चला गया है और मेरी आवाज़ काफ़ी क्लियर आने लगी है। आप मेरे वीडियोज़ देख सकते हो जो मैंने अभी रिसेंटली पोस्ट करे हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ मैं बात किस चीज़ कर रहा हूँ। अपने कैमरा, मेरा कैमरा रखा है ये। तो ये है मेरा कैमरा, पता नहीं आपको दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, लेकिन लाइट थोड़ी सी टेरेबल है। लेकिन मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको ऑडियो सेटिंग या फिर गेन सेटिंग कहाँ से देखने को मिलेगी। और किसी किसी कैमरा में ये एक्सटर्नल माइक्रोफोन प्लग करने के बाद दिखती है। तो डिपेंडिंग अपॉन योर कैमरा आप दोनों ही सिनेरियो टेस्ट कर लेना, सेटिंग में जाके आपको दिख जाएगी। DJI में होगा, DJI के एक्शन कैमरा में होगा ऑडियो सेटिंग में गेन सेटिंग, एंड गोप्रो में होती है विंड रिडक्शन एंड नॉइज रिडक्शन सेटिंग। और इसमें एक्सटर्नल माइक्रोफोन लगाने के बाद तो मैं आपको कैमरा स्विच करके दिखाता हूँ। तो भाई अपन ने कर लिया है कैमरा स्विच, और जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे मतलब मुझे सेटिंग खोलने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मुझे पता है सेटिंग के अंदर नहीं है, आपको ढूंढने से भी नहीं मिलेगा। तो जैसे ही मैं इसमें एक एक्सटर्नल माइक्रोफोन प्लग करूँगा, तो ये एक ऑडियो जैक केबल है, तो मैंने ये प्लग करी, तो ऐसे ही आपको तुरंत लेफ़्ट साइड में एक ये बार देखने को मिल जाएगी। अभी ये कोई भी नॉइज़ कैच नहीं कर रही है क्योंकि मैंने किसी में प्लग नहीं कर रखा है। तो ये इस पे आप जैसे ही टैप करेंगे ये ग्रीन पे, तो आपको ये डीबी सेटिंग देखने को मिल जाएगी। मैंने इसको अपने ज़रूरत के हिसाब से -12 डीबी पे लगा रखा है। आप चाहे तो -18 डीबी, -6 पे लगा सकते हैं। तो ये करता क्या है कि एक्चुअल जो वॉइस रिकॉर्ड हो रही है, हमारी आवाज़ रिकॉर्ड होती है डेसिबल में, तो ये -6 डेसिबल कर देता है। तो एक बात से आप समझ लो कि जो रिकॉर्डिंग हम कर रहे हैं उसका वॉल्यूम डाउन कर देता है। तो ऐसा करने की वजह से विंड नॉइज़ मेरे में कम आती है एंड इवन वॉइस बहुत क्लियर आती है, डिस्टॉर्ट नहीं होती है। तो ऐसे ही आपके में सेटिंग होगी। तो Insta360 वालों के लिए आपने देख ही लिया, अपने कैमरे में आपको खुद देखना पड़ेगा। तो अगर आपके कैमरा में
माइक गेन सेटिंग है या कोई भी ऑडियो सेटिंग है जिससे कि आप आवाज़ रिड्यूस कर सकते हो, तो आपको एक्सटर्नल डेड कैट लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बट आप लगा सकते हैं अगर आप रियली चाहते हैं, तो उससे भी थोड़ा बहुत इफेक्ट पड़ेगा ही पड़ेगा डेफिनेटली। मैं कोई डेड कैट नहीं लगाता हूँ, मेरे माइक में ही एक विंड स्क्रीन आई हुई है, तो मैं आपको दिखाता हूँ। तो दिस इज़ माई माइक एंड इसमें ये है इसकी विंड स्क्रीन। तो ये काफ़ी थर्माकोल नहीं, एक कपड़े की तरह होती है, तो मेरा इसी से काम चल जाता है। एंड मुझे कोई भी एक्सटर्नल डेड कैट लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि मैंने गेन सेटिंग अपने कैमरे में कर रखी है। तो इसके अलावा आपको और कोई वीडियो के देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि बहुत सारी मैंने यूट्यूब पर वीडियो देख के पूरा ज्ञान ला के इस वीडियो में अर्जित कर दिया है। और आप बताना कि इससे आपको हेल्प हुई कि नहीं हुई, कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए, मैं आपको डेफिनेटली ज़रूर हेल्प करूँगा। एंड ये मेरे मोटो ब्लॉगिंग सेटअप की एंड इस कैमरे की वीडियो आने वाली है, तो स्टे ट्यून फॉर दैट, सब्सक्राइब टू माय चैनल एंड हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, बाय बाय।